नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube चैनल इलेक्ट्रो केयर पे आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि IFB की जो टॉप लोड वॉशिंग मशीन है उसमें जो साउंड आती है स्पिनिंग टाइम पे वो किस चीज़ की आती है। तो सबसे ज़्यादा जो साउंड आती है वो क्लच असेंबली ख़राब होने के बाद ही आती है। ये देखिए, ये क्लच असेंबली है इसकी। तो हमने आज इसकी क्लच असेंबली खोली थी चेंज करने के लिए, लेकिन साथ में देखा तो इसकी जो नीचे एक बेस प्लेट लगी होती है, ये देखिए यहाँ पे ये फिट होती है क्लच असेंबली। तो यहाँ पे स्क्रू लगते हैं, वहाँ से ये क्रैक थी, ये देखिए ब्रेक हुई है। तो अगर आप इस बेस प्लेट को नहीं चेंज करोगे तो आपकी ये साउंड बंद नहीं होगी, फिर दोबारा से आपको मशीन खोलनी पड़ सकती है। तो जब आपको लगे कि इसकी बेस प्लेट के अंदर ऐसे क्रैक हैं तो आप साथ में बेस प्लेट भी चेंज करें। तो दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ऐसी और नई नई वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। थैंक यू सो मच।